Yeah, he's that cousin. तो मैं इस बॉल में से एक नाम निकालने वाला हूँ, जिसका नाम निकलेगा उसके बारे में मैं एक सच बोलने वाला हूँ, और ये मेरा वर्जन है ट्रूथ एंड डेयर का। भगवान कैसा कैसा वो बॉस बना देता है डा। फेविन। फेविन ऐसा लगता है फेविकोल का कजन हो। फेविन। फेविन तुम्हारी इस कंपनी में क्या ग्रोथ हुई है मैं बताता हूँ। पहले तुम व्हाइट ब्लैक शर्ट्स को 1 2 1 2 करके पहनते थे, और अब व्हाइट ब्लैक और ग्रे को 1 2 3 करके पहनते हो। कांग्रेस, वेल डन, वेल डन, वेल डन। You want to come to Enzo Gallery in the evening? It's gonna be fun. Enzo? हाँ. I love that guy. Then come. यार आज फैमिली के साथ 10 बजे कॉल है. अरे we'll be done by then. वसुधा। वसुधा, पर्सनल क्राइसिस के बाद जो तुमने फिलहाल से पलटी लिया ना, दैट सूट्स यू, और डेस्परेशन मेक्स यू लुक हॉट। गले में समझना, मैं शादीशुदा आदमी और बहुत खुश हूँ, लेकिन डिवोर्स के बाद मेरी ये जॉब पे हाथ मत डाल लेना। डेफिनेटली सर। जी but definitely best at Chatoi. डेफिनेटली नॉट। डेफिनेटली नॉट। Definitely. यार प्रदीप भैया is irritating with his messages. I am not going to meet him today. Please मेरे बारे में कुछ बहाना दे देना. हाय मचा। हाय मचा। Are you standing? No sir, शाहरुख। क्या तू ये बच्चों वाली ड्रिंक पी रहा है? हाँ? भैया मेरे लिए बेरा ठीक है। I'm cool. कूल तो तू बहुत है। पूरा बेंगलुरु एक मुले पैंचप। नहीं? कूल? सॉरी, तेरा नाम क्या था? रिंजिंग। रिंजिंग? रिंजिंग। रिंजिंग, हाँ। एक गल दस, इसको नींद नहीं आ रही है? या वो मेरे को जबरदस्ती लेके आ गया। मैं कल इतनी देर से सोया, 4 बजे सोया मैं रात को। 4 बजे? ओए होए, 4 बजे सोया। कौन थी भाई? कहाँ मिली? बोल। इंस्टा आईडी तो बता उसका, देखो कैसे भैया मैंने आपको बताया मैं इंस्टाग्राम पे नहीं हूँ। अरे यार अकेले यार आज रात यार स्लीप डेफिसिट कंप्लीट करना था यार। मैडम सुनिए, Finally. 4 बजे। पीपी। Fuck you. भाई जिंदगी बर्बाद है भाई। अगर जिंदगी में प्यार था ना, सब बकवास लगता है, और ऊपर से अगर ऊपर से अगर सेक्स भी ना हो। भाई अखिल, तेरे भाभी का ना अफेयर चल रहा है। What the fuck? जूही भाभी? Really? किससे? गॉड से। दिन भर पूजा पाठ। आई एम इन अ थ्रीसम विद द गॉड। मैं शादी मत करियो, शादी मत करियो। शादी के पहले 6 बार सेक्स किया था मैंने। 7वीं बार बस होते होते रह गया था। और शादी के बाद भी उतनी ही बार किया होगा। कुछ बड़ा कांड करते हैं। भैया 6 पॉइंट्स ऑलरेडी पी चुके हैं, 2 और पी लेंगे, हो गया ना बड़ा कांड। 10 पॉइंट तो मैं सुबह मुंह में निकाल देता हूँ। 6 पॉइंट। ये तो 6 पॉइंट है। मशरूम। मैजिक मशरूम कहाँ से लाए? ऐसा हो जाएगा भाई मंगवा भाई। मैडम कम हियर। अरे भैया कैसे? एंजॉय। प्रदीप भैया को मैजिक मशरूम चाहिए। थोड़ी सी। आपको पता है कहाँ मिल सकती?
साथ चल पूछ। बेस्ट है बेंगलुरु पैंचो। क्या हो भैया? में आग लगी यार। भैया मर हाँ भैया कौन से कम से मैं आ गया। लक्ष्मी भैया क्या हो गया? लक्ष्मी भैया तू आ गया। सुनो, एसी के रिमोट से थोड़ा टेम्परेचर कम कर देना। 18 पे करना। गांधी 18, 16 नहीं। एसी क्यों बंद है? शोर क्यों हो रहा है बाहर यार? अभी अभी साले तू दिमाग खराब हो गया क्या तेरा? पहले ये बता कि एसी का रिमोट कहाँ है? यार मेरे को नहीं पता एसी का रिमोट। ये नहीं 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 सुन सुन सुन। क्या कर रहा है यार? मेरी बात सुन सुन। तेरे को पता है तू लौंडा है, मेरे को पता है तू लौंडा है, मेरे नुन्नू को नहीं पता तू लौंडा है, ठीक है? इट्स अ वेरी इनोसेंट क्रीचर। तेरे नुन्नू को तोड़ के हाथ में दे दूंगा मैं। बाहर देख कौन है। यार इस गांडू को ना मैं 4 धाम की यात्रा पे भेज दूंगा मैं। उसको धाम यात्रा करनी है तो उसको धाम यात्रा पे छोड़ के आ, ठीक है? इसी बहाने आई विल गेट सम मेंटल पीस। आई कैन फाइनली अकेले बैठ के आई कैन जस्ट क्राई out loud of all the sex I'll be having. So much sex I'll have. गांडू पिछले 2 हफ्ते से तेरा रंडी रोना सुन रहा हूँ मैं। अब चुप कर। Bro, I'm chill, I'm okay. अपने बाप को मत सिखा चूतिए। पहले रिमोट ढूंढ, मैं उस गांडू को ठीक करता हूँ। साला सुबह सुबह तो सत्संग मचा के रखा हुआ है यहाँ पे। अरे भैया बड़ी जल्दी उठ गए। कैसे नहीं उठते महाराज? आपने हमारी सुख शांति के लिए इतना भव्य जगराता जो रखा है सुबह सुबह। इज एवरीथिंग ओके? यू टेल, इज एवरीथिंग ओके? ऑल गुड। तुम्हारे घाना में अपने बड़े भैया को सुबह सुबह सुप्रभात नहीं कहते? घाना में नहीं सिखाते तुम्हें? आजो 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 आजो, है ना? गुड मॉर्निंग। चूजे, इज एवरीथिंग ओके? ये टी शर्ट तूने मेरी पहनी है, ये पैंट अब ये मिनियन वाले बॉक्सेस मेरे। ना समीर का शैम्पू। साले इन्फ्लुएंसर है तू, खुद की चीजें इस्तेमाल क्या कर। फैमिली में तो इतना चलता है ना। बेटा फैमिली में क्या क्या चलता है ना मैं दिखाता हूँ भाई हेलो, ओ फैमिली मैन, इट्स नॉट कूल। दिस इज टू लाउड। यहाँ देखना। ये तो तुम दोनों के लिए भी अप्लाई होना चाहिए। क्या बोला तुमने? क्या बोला तुमने? इंसान रात भर मेहनत करके पार्टी करता है और सुबह शांति से सो भी नहीं सकता। यार इस घर में कोई कदर ही नहीं है मेहनत करने वालों की। तू सिगरेट दे यार। यार मैं क्या है? इसको बंद कर ले मेरे भाई, बंद कर ले इसको।